अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मेरी आज की ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है जो कि हमारी रोज़मर्रा की लाइफ से रिलेटेड है। जैसा कि आपको पता है कि इन दिनों में वेदर जो कि बहुत ही ठंडा है और काफ़ी ज़्यादा लोग जो हैं उनको फ्लू कफ और नाक से पानी का बहना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। तो ज़्यादातर लोग जो हैं वो डॉक्टर की तरफ भागते हैं जब गला बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। तो उन्हीं के लिए ये फार्मूला है। ये आप देखें, हमने अदरक, बादजान का फूल, दालचीनी और लौंग रखे हुए हैं। तो आज हम इनका कावा बनाएंगे। इसके लिए हमने ये एक कप पानी ऐड किया है और इसको हल्की आंच पे रखा हुआ है और इसमें हम ये चार चीज़ें ऐड करेंगे। अभी हमने आंच थोड़ी बढ़ा दी है। ये देखें, इसको अच्छी तरह बॉयल करना है। अभी ये चार चीज़ें हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। ये बादजान का फूल, ये अदरक है। अदरक को हमने थोड़ा बड़े बड़े पीस उसके काटे हैं। आप इसको थोड़ा छोटा भी काट सकते हैं। ये दालचीनी है, लौंग है। ये किसी भी पंसारी की दुकान से आप ले सकते हैं। किसी पंसारी की दुकान पे जाएं, उसको ये चीज़ें बताएं, वो आपको दे देगा। और अपने घर में रखें इसको, ताकि किसी भी बच्चे को, बूढ़े को, जवान को, किसी को भी ये प्रॉब्लम हो तो आप उसको ये कावा बना के दें। इसको बेशक आप ग्राइंड करें, ग्राइंड करके भी आप इसका जब वो पानी बॉयल हो तो उसमें आप इसको मिला के बॉयल कर सकते हैं अच्छी तरह। ये अच्छी तरह जब बॉयल हो जाएगा तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। अभी ये बॉयल हो रहा है, हम इसमें और थोड़ी क्वांटिटी ऐड कर रहे हैं। यह बादजान का फूल एक और डालेंगे। ये बड़ा वाला कप है, इसको जब ये बॉयल होगा तो ये थोड़ा कम हो जाएगा पानी और इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आना शुरू हो जाएगी। ये गले ज़ुकाम के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। डॉक्टर जो कि हमें फ़ौरी तौर पे मेडिसिन दे देते हैं जिससे ज़ुकाम रुक जाता है, गला भी सही हो जाता है, लेकिन वो चीज़ें फ़ौरी तौर पे जब हम ज़ुकाम को रोकते हैं तो वो बहुत बुरी चीज़ है। लेकिन ये जो कावा है, इसको आप देसी कावा भी कह सकते हैं। ये मेरा ख्याल है कि हर घर में ये चीज़ें होनी चाहिए। कभी भी किसी को प्रॉब्लम हो तो एक कप बनाएं और पिएं। दिन में 2 दफ़ा पिएं, सुबह शाम। तो एक दिन में ही आपका ये ज़ुकाम, खांसी सब कुछ ठीक हो जाएगा। आजकल ज़्यादातर लोग जो हैं वो इन चीज़ों से गुरेज करते हैं और डॉक्टर्स की तरफ भागते हैं। जुशांदे पिएंगे, हालांकि ये जुशांदा भी वही चीज़ है, जड़ी बूटियों से बनता है। इसका इस्तेमाल करें और रिज़ल्ट देखें। 100% इसका रिज़ल्ट है। अभी ये देखें बॉयल हो रहा है, तकरीबन रेडी है। बॉयल होने के बाद हम इसको कप में डालेंगे और शुगर हस्बे ज़ायक़ा जितनी आप लाइक करते हो उतनी इसमें ऐड करें। अगर शुगर नहीं ऐड करनी तो आप इसमें गुड़ थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं या फिर शहद। जो चीज़ आपके पास अवेलेबल है वो चीज़ आप इसमें ऐड करें। दिन में 2 दफ़ा आप इसको पिएं। गला ज़ुकाम सब कुछ ठीक हो जाएगा आपका। किसी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। ये अभी बिल्कुल रेडी है। अभी हमने इसमें 1 स्पून शुगर ऐड किया है। ये देखें बिल्कुल रेडी है। दोस्तों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों से भी शेयर करें ताकि दूसरों लोगों को भी इसका फ़ायदा हो। और कमेंट्स में वीडियो के बारे में ज़रूर बताएं।
इंशाल्लाह ताला और भी इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर हाज़िर होता रहूँगा। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।